एक नंबर का नौटंकी कहेंगे। भैया भैया पागल हो गया है एकदम, ये कूद चला गाड़ी के नीचे। तो गाइस ये तो नौटंकी करता रहेगा, लेकिन अब टाइम आ गया है वीडियो को बंद करने का। आज बहुत मजा आया वीडियो में, लेकिन एक दिन देखना आप, मैं पक्का उन दोनों को मारूंगी और उनकी वीडियो बनाऊंगी और उनसे सॉरी भी बुलवाऊंगी, जैसे मैक्सटन भाई को एल्विश भाई ने बोला। और यहाँ की सबसे बड़ी गुंडा बनूंगी, वैसे दलाल से भी बड़ी गुंडा। तो गाइस अभी फिलहाल ये वीडियो यहीं पे खत्म कर देते हैं। बाय बाय, लव यू, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।